बर्तन बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट प्रचंड ग्रीष्म आज 6 जिला को येलो वार्निंग दिनक पर राज्य में बदल जा पाग 17 तारिख पुणी भयंकर कालबैशाखी तांडव राज्य में पुणी हेब प्रबल वर्षा आउ सेपटे तांडव रचुची बात्या इल्सा तेज जाना संपूर्ण खबर ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मानकु वीडियो को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु तेबे तातिरे लाग्यो ब्रेक दिनक परे राज्य में बदल जिवो पाग उपकूल समेत दक्षिण ओडिशा को मिलिबो त्राही 17 तारिख पुणी आरंभ होब भयंकर कालबैशाखी तांडव घड़घड़ी बिजुली सह वज्रपात झड़ वर्षा नहीं 21 जिला को येलो अलर्ट जारी करिछि आंचलिक पानीपाग केन्द्र तेबे राज्य को उत्तर पश्चिम दिगरु प्रभावित होता गरम शुष्क वायुर प्रभाव कमिछि या सहित एक निम्न चापरेखा सृष्टि होइछि यार प्रभाव रे तातिरे ब्रेक लागवा सह पुणी कालबैशाखी वर्षा जारी रहबो बोली पूर्वानुमान करिछि पानीपाग केन्द्र तेबे बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर केन्दुझर मयूरभंज पुरी खोर्धा अनुगुल आदि जिला सह दक्षिण ओडिशार सबु जिले में हालकारु मध्यम धरणर वर्षा बाकु थिबा बेले किछि जिले में भयंकर वर्षा सह कुआपथर माड़ एथिसह वज्रपातर विपद रहिथारु सतर्क सूचना जारी कर जाइछि। अन्य पक्षरे राज्यर अधिकांश सहर में जारी रहिछि तातीर अघोषित कर्फ्यू आज भी पश्चिम ओडिशार स्थिति सांघातिक रहिछि अधिकांश जिले में स्वाभाविक 4 ରୁ 6 डिग्री पर्यंत तापमात्रा अधिक रहिछि तेबे आज ग्रीष्म प्रभाव पई 6 जिला को हिट वेव अलर्ट जारी कर जाइछि झारसुगुड़ा संबलपुर अनुगुल सोनपुर बौद्ध एवं देवगढ़ जिले में हिट वेदर कंडीशन रहिबो गतकाली बारिपदा विश्वर सबुठारु उत्तप्त सहर भाव रेकर्ड कर बेले झारसुगुड़ा भी लगातार ग्रीष्म प्रभाव बढ़ी एथमे अधिकांश जिला को ऑरेंज मार्क जारी करिछि पानीपाग विभाग सेपटे आज राज्य में ग्रीष्म प्रभाव संभावना थरु सब जिलार जिलापाल को चिठी लिखिछंती एसआरसी अंशुघात मुकाबला नहीं आवश्यक पदक्षेप नेबा सह लोकंकु सचेतन करने को निर्देश दिया जाइछे।